Well, our top story now. The Mumbai police has slapped sedition charges against independent Lok Sabha MP from Amravati, Navneet Kaur Rana, and her husband, MLA Ravi Rana, claiming that their acts created hateful sentiments in the minds of citizens against the Maharashtra government. The couple had announced that they would be reciting the Hanuman Chalisa outside Matoshri, the private residence of Chief Minister Uddhav Thackeray. This triggered massive protests and they had later called off this plan. Here's a report. The MP and MLA couple who evoked Shiv Sena's ire with their announcement to chant Hanuman Chalisa at Chief Minister Uddhav Thackeray's bungalow Matoshri will now spend next 14 days in judicial custody. They were produced in court on Sunday after being arrested on Saturday night. The police told court, amidst the ongoing controversy over loudspeakers, Navneet Rana and Ravi Rana chose to come to Mumbai to recite Hanuman Chalisa, which could have disturbed law and order. The police also gave notice to both of them, but despite this, they were seen giving statements on news channels. Police added that it is also investigating if the legislator couple were trying to create disturbance ahead of Prime Minister Modi's visit to Mumbai. In what seems like a clear overreaction, the police have also slapped sedition charges on the couple. रिमांड एप्लीकेशन पढ़ने के ऊपर ये पता चलता है कि खार पुलिस स्टेशन का केस सिर्फ 153A और सर्टेन प्रोविजन जो बॉम्बे पुलिस एक्ट के तहत बना था. आज पहली बार रिमांड एप्लीकेशन पढ़ने पे ये पता चलता है कि उन लोगों ने रवि राणा और उसकी मिसेज के खिलाफ एक नया FIR तैयार किया है. जब घर के ऊपर उसको लेकर लेने गए थे तब उनका कहना है कि दे वर ऑब्स्ट्रक्टेड. लेकिन अगर वो घर की अगर इंसिडेंट की बात है तो पहले FIR में भी आ सकती थी. इट्स एब्सोल्युटली डिसऑनेस्टी ऑन द पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र एज वेल एज द पुलिस डिपार्टमेंट कि तुम लोग इंतजार करो कि आरोपी की बेल हो जाए एक केस में और उसको दूसरे केस के अंदर उठा के तुम डाल लो. Meanwhile, a new controversy arose on Saturday night when the vehicle of BJP leader Kirit Somaiya was attacked at Khar police station after the arrest of Navneet Rana and Ravi Rana. Somaiya was hurt. 70 शिवसैनिक, उन्होंने मेरी जान लेने का प्रयास किया, दगड़ लगे, पत्थर लगे, कार टूटी, मुझे लगा. खार पुलिस स्टेशन के अधिकारी को मैंने कहा था ये मेरा खून करने का इनका प्लान है. फिर भी खार पुलिस स्टेशन के अधिकारी ने मुझे पुलिस स्टेशन का दरवाजा से बाहर ढकल दिया. पुलिस के सामने इतना बड़ा पत्थर फेंका जाता है, उनको जान से मारने का प्रयास किया जाता है. मुझे ऐसा लगता है ये बहुत ही गलत इस प्रकार की परिस्थिति है. हम केंद्र सरकार से ये निवेदन करने वाले, होम सेक्रेटरी से निवेदन करने वाले कि जो पुलिस अपना कर्तव्य नहीं पहचानती उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए. और अगर जेड प्रोटेक्टिव को प्रोटेक्ट नहीं किया जा सकता तो आम आदमी को पुलिस कैसे प्रोटेक्ट करेंगी. द इशू हैज गॉन वे अहेड ऑफ हनुमान चालीसा एंड लाउड स्पीकर्स. इन द नवनीत राणा केस द बेल हियरिंग विल नाउ हैपन ऑन 29th of April. व्हाइल ऑन मंडे Home Minister Dilip Vatsal Patil has called a meeting of all party leaders to find a way out in the loudspeaker issue. But after these street attacks, will now this problem will be solved so easily? In Mumbai, with camera person Praveen Jirohit, Sohit Mishra, NDTV. Well, to talk more about these developments and this entire controversy in Maharashtra, we're now joined by Anand Dubey, spokesperson of the Shiv Sena, and Abhishek Tripathi, leader from the BJP. First to you, Anand Dubey ji, ye jo sedition charge laya gaya hai couple ke against the Ranas, ek member of parliament hai, ek MLA hai, ye bahut unreasonable nahi hai. Gargi ji, namaste. Dekhiye, इन दंपत्ति का कभी से भी मनसा हनुमान चालीसा पढ़ने की नहीं रही. हम लोग बचपन से हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, आप भी पढ़ते हैं, पूरा देश पढ़ता है, लेकिन कोई उसका प्रदर्शन नहीं करता. ये कहती है कि हनुमान जयंती के दिन मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी, यदि आपने अपने घर में हनुमान चालीसा नहीं पढ़ा तो मैं मुंबई अमरावती से आऊंगी, आपके घर के बाहर पढ़ के दिखाऊंगी, मुझे रोकना है तो रोक लो. ये भाषा है एक लोक प्रतिनिधि की. और आप ऐसी चेतावनी किसको दे रहे हैं? सैनिकों. पॉलिटिक्स करना कोई गुनाह नहीं है इसमें, मतलब पुलिस एक्शन हुआ है, लेकिन सेडिशन यूज करना इस कपल के अगेंस्ट, ये तो बहुत ओवररीच हो गया. मैं बता रहा हूँ. देखिए, मौके पर पुलिस वहां मौजूद रही है, पुलिस को जो उचित लगा पुलिस ने कार्रवाई की. मामला अब न्यायालय में विचाराधीन है. यदि किसी को लगता है कि कुछ गलत हुआ है, कोर्ट में उसका जवाब सवाल होगा. लेकिन ये कह देना कि नहीं नहीं उनको क्यों पकड़ा, वो तो सिर्फ हनुमान चालीसा पढ़ना चाहती थी,
तो आज महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के सामने किसी ने ऐसा किया? नो, वी आर नॉट सेइंग व्हाई वर दे अरेस्टेड। दे कुड बी अरेस्टेड, उनको आप अरेस्ट करवा सकते थे, पुलिस अरेस्ट कर सकती थी, बट ये जो सेडिशन का चार्ज बाद में लाया गया, इस पे मैं आपसे पूछ रही हूँ। नहीं, मैं वही पूछ रहा हूँ कि ये मिसयूज नहीं है सेडिशन चार्ज का? नहीं, बिल्कुल बिल्कुल गर्गी जी, मिसयूज नहीं है। अगर आपको लगता है कि मिसयूज है, आप न्यायालय के लिए स्वतंत्र हैं, आप जो नियम कानून के तहत डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर जी ने हमें संविधान दिया है, आप कार्रवाई करिए, हम उसका सामना करेंगे। ऑलराइट, अभिषेक त्रिपाठी, योर कमेंट्स ऑन दिस। It's very sad and very unfortunate the incident that is happening in Mumbai, and this is purely happening for a reason that somebody wants to chant Hanuman Chalisa. Now let's keep aside the politics of Hanuman Chalisa or whatever the reason is. I'll talk in Hindi because I should reply to Anand ji. Anand ji, पूर्व सांसद मेंबर पार्लियामेंट किरीट सुमैया जी को जान से मारने की कोशिश की गई है, ये कौन सा लॉ एंड ऑर्डर है? ये कहां की बात है कि उनको मारा गया, उनके मुंह से खून निकला है, दिस ब्लड बीन कम आउट फ्रॉम हिज माउथ एंड हियर नोज, व्हाट काइंड ऑफ प्रोटेस्ट इज दिस? आई मीन ही जस्ट केम, थार पुलिस स्टेशन पे आए थे मिलने जिनको अरेस्ट किया गया था, नवनीत राणा और उनके पति को। तो ये दिस इज वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड व्हाट काइंड ऑफ लॉ। Okay, we'll come to the larger issue of misuse of police by, you know, the center, state, etc. We're seeing a lot of that. But Anand Dubey, iska jawab dijiye ki Kirit Somaya ke against jis tarah se manhandling hua, patthar phenka gaya, and the police were there. Main unhi pe aa raha hu. Kirit Somaya ki gaadi jab police station se wapas ja rahi thi, उनके ड्राइवर ने हमारे शिवसैनिकों को कुचलने का काम कर रहा था, तो उसके ऊपर FIR भी हुई है पुलिस स्टेशन में, आप चेक करवा लीजिए, उसमें हाथापाई जरूर हुई है। हाँ, शिवसैनिकों ने भी हाथापाई की है, वहां से भी ड्राइवर ने उनके थोड़ी सी लापरवाही की थी, लेकिन कोई किसी को जान से नहीं मारना चाह रहा है, उनको सरकार ने जेड प्लस के लेवल की सुरक्षा दी है, दो दो चार चार गाड़ियों में किरीट सोमैया जी घूमते हैं, और पिछले कई दिनों में और कई महीनों में किरीट सोमैया जी जो अराजकता फैलाना चाह रहे हैं हमारी सरकार में, और देखिए गार्गी जी, पूरा रोल जो है ये बीजेपी ने रचा है, और बीजेपी चाहती है कि यहाँ राष्ट्रपति शासन लगे, सरकार गिरे, उनकी नई सरकार बने, वो जोड़ तोड़ के सरकार बनाएंगे, यही उनके पेट में दर्द है। आप इसको हैंडल कर रहे, जिस तरह महाराष्ट्र गवर्नमेंट इज हैंडलिंग दिस एंटायर इशू, आई मीन डोंट यू थिंक इट्स अ मिसहैंडलिंग इट इन अ सेंस, दे शुड बी वर्किंग टू सप्रेस इट, यू नो, टू कम आउट विद सम सॉर्ट ऑफ सॉल्यूशन। जब उनको अमरावती में, जब उनको अमरावती में ज्यादा बढ़ा दिया है, अब ये कपल को आपने जेल में डाल दिया, सेडिशन चार्जेस लिए हैं जी। जब अमरावती में ही पुलिस ने उन्हें कह दिया मुंबई मत जाइए, नोटिस दे दिया, लेकिन हिम्मत तो देखिए कि ठीक है, कौन है उद्धव ठाकरे, कौन है शिवसैनिक, मैं जाऊंगी वहां पाठ करूंगी, जो हमारे को विरोध करना है। अगेन, जैसे मैंने कहा, दिस इज पॉलिटिक्स, शी इज प्लेइंग पॉलिटिक्स। अभिषेक त्रिपाठी, बट कमिंग टू द लार्जर इशू ऑफ दिस, Of Azan and you know the mosques and how Azan is on the loudspeaker in mosques, and this was started by Raj Thackeray of the MNS, and this whole one moment, let me just, you know, this entire politics, I mean, what is the BJP stand on it? And now there's going to be this all-party meeting that's called to find a way out of it. But it's really exploded into, you know, an issue at a time when you have so many other challenges in the state. You have, you know, COVID cases rising again, economy, etc. But right now, all the political parties in Maharashtra are only talking about, you know, Hanuman Chalisa and Azan. See, the fact of the matter is, every time for years we've seen this, Azan is a disturbing factor in Mumbai and other places also. You see in the morning, early morning, you see during the day. Sure, so this and it was raised, and the Home Minister set up, you know, asked the police to look into this and, you know, settled the entire matter and all that. But I'm just saying, it seems as if this is the biggest issue right now in Mumbai. Nee, and but in my question, my reply and my question to Shiv Sena and the government is, कि आप वॉयलेंस से इसका जवाब नहीं दे सकते, आप किसी पे पर्सनल अटैक नहीं कर सकते, शारीरिक किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, क्योंकि हर किसी की एक एज होती है, एक उम्र होती है, कुछ भी हो सकता है। तो आई थिंक इस चीज किया है रखना चाहिए, ये जो पुलिस का यूज हो रहा है, वेरियस स्टेट्स आर यूजिंग द पुलिस इन, यू नो, अगेंस्ट अपोनेंट्स इन व्हिच एवर मैनर, यू हैड पंजाब पुलिस गोइंग टू क्वेश्चन कुमार विश्वास, यू नो, एंड देन यू हैव द असम पुलिस पिकिंग अप जिग्नेश मेवानी, तो ये इस तरह से जो ऑपोजिशन के अगेंस्ट यूज किया जा रहा है, और ये आप लोग ये महाराष्ट्र में भी सेम कर रहे हैं। गार्गी जी, मैं आपको बताता हूँ, जब से हमारी सरकार बनी है ना, ये ईडी, सीबीआई, ये इनकम टैक्स, ये एनसीबी क्या करती है हमारे साथ, बहुत प्रेम का हमें खत देती है, नहीं, आपने हमारे जी अभी बोला कि कोर्ट है, हमारे नेताओं को,
हमारे नेताओं को परेशान करने का काम करती है और उनके हाथ कोर्ट है नहीं, लेकिन दुख तब होता है जब आज, बता रहा हूं त्रिपाठी जी दो मिनट, लेकिन दुख तब होता है जब आज बीजेपी के सभी बड़े नेता यह कहने लगे कि महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए तत्काल प्रभाव से। अभिषेक त्रिपाठी, यू नो दिस एंटायर यूज ऑफ स्टेट मशीनरी अगेंस्ट वेरियस ओपोनेंट्स स्टार्टेड बाय द सेंटर, यू ऑलरेडी हैड द ऑपोजिशन टॉकिंग अबाउट ईडी एंड सीबीआई केसेस बीइंग यूज्ड एंड नाउ स्टेट गवर्नमेंट्स आर यूजिंग द पुलिस अगेंस्ट देयर ओपोनेंट्स, सो इट्स जस्ट सीम्स स्टेट गवर्नमेंट इज यूजिंग पुलिस डेंजरस गेम। नो गार्गी, स्टेट गवर्नमेंट इज यूजिंग अ पुलिस फॉर वायलेंस as a central government is doing the raids or whatever the ED, but there's a court of law. Everybody can go. Mr. Nawab Malik can go. Mr. Sanjay Raut can go. Anybody can go in the court and challenge the ED, this thing. But state government is using police for violence and we are witnessing it right in front of our eyes. What should we do? आप पुलिस के पास जाते हैं अपने को बचाने के लिए, अगर पुलिस ही समर्थन करे अटैक का तो आप जाएंगे किसके पास अपने को बचाने, ये बताइए। अगर अमरावती से वो निकलती नहीं, यहाँ पर आने की चेतावनी देती है। आनंद जी, मैं आपको कट नहीं, मेरा सवाल सिर्फ यही, मेरा सवाल सिर्फ अमरावती का बताता हूँ, मैं आपको अमरावती का बताता हूँ। एक होता है प्रिवेंटिव मेजर, प्रिवेंटिव अरेस्ट, उनको अमरावती में रोका जाता था, उनको अमरावती में पुलिस ने क्यों नहीं रोका, यहाँ पे क्यों दिया, ये भी एक लॉ है और ये विद इन द लीगल जुरिसडिक्शन है। तो ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप अमरावती से मुंबई आ गए, फिर आपने चेतावनी देना शुरू किया कि देखो हम तो मुंबई तक आ गए, आपने क्या कर लिया, अब देखिए हम मातोश्री तक जाएंगे। आप क्या समझते हैं मुख्यमंत्री संवैधानिक पद पर बैठे हुए मुख्यमंत्री के पद को आप ऐसे चुनौती देंगे? और केवल इसलिए कि सेंट्रल आपके पीछे खड़ा है। One issue is of the Ranas and the sedition charges brought against them. They have been arrested, but slapped with sedition charges as well. And on NDTV, you know, over the last few years, we've been debating this issue of sedition charge and its misuse in, you know, whichever way. So that is the larger debate here. But the couple will be coming up for the bail plea soon. And thank you both for joining us on the program. And this is the big issue right now in Maharashtra, the politics over Hanuman Chalisa and now the arrest of the Rana couple.